अल्लाह ने जो मुझे इज्जत दी, हिंदुस्तान के वजीर आजम को भी अल्लाह ने इतनी इज्जत नहीं दी जो असदुद्दीन ओवैसी को अल्लाह ने इतनी इज्जत दी। मैं हाथ जोड़ के तुम्हारा सलाम, तुम्हारा शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। मेरे कहने अल्फाज नहीं है, शायद मेरी एक जिंदगी नाकाफी हो जाए तुम्हारा शुक्रिया अदा करने के लिए, तुम्हारी खिदमत करने के लिए। ये मोहब्बत है जो हिंदुस्तान के वजीर आजम को भी नहीं मिल सकती, और मैं कुर्बान हो जाऊंगा इस मोहब्बत पर। तुम शेरों की तरह वार संभालो, मेहंदी छोड़ाओ हाथ की, मेहंदी छोड़ाओ हाथ की, मेहंदी छोड़ाओ हाथ की, तलवार संभालो, मेहंदी छोड़ाओ हाथ की, तलवार संभालो, मेहंदी छोड़ाओ हाथ की, तलवार संभालो। Subscribe my channel everyone. And also press this bell icon so you never miss any new updates.